तो गाइज़ अगर आपके आईफ़ोन में भी इस प्रकार की शेकिंग और वाइब्रेशन की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो गाइज़ आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया। आज की वीडियो में आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप बिना ₹1 खर्च के यहाँ पर जो आईफ़ोन की शेकिंग और वाइब्रेशन की प्रॉब्लम है उसको यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आईफ़ोन को है वो ओपन भी नहीं करना पड़ेगा। बिना आईफ़ोन को ओपन किए ही इस प्रॉब्लम को आप सिर्फ और सिर्फ 1 मिनट में सॉल्व कर सकते हैं। आईफ़ोन का कोई सा भी मॉडल हो सभी में ट्रिक बिल्कुल धंसू तरीके से वर्क करेगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये प्रॉब्लम मोस्टली है वो कॉमन यहाँ पर आईफ़ोन 11 में देखने को मिलती है, लेकिन जो ट्रिक हमारी है वो सभी में वर्क करेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो कैमरा है वो सबसे पहले देख लीजिए किस प्रकार के यहाँ पर शेकिंग कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मैं वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ तो आईफ़ोन से अच्छी क्वालिटी जिसमें एंड्रॉयड से रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसमें आ रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो क्योंकि हमारा जो कैमरा है यहाँ पर बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा है। तो अभी हो गई हमारी प्रॉब्लम की बात, सभी आईफ़ोन में इसी ही प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो अभी आते हैं इसके सोल्यूशन पे। तो गाइज़ इसका सोल्यूशन करने के लिए जो भी आपके पास में आईफ़ोन है उसका यहाँ पर आपको बैक कवर है वो रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद में गाइज़ यहाँ पर आपको इस प्रकार का कोई भी एक छोटा सा मैग्नेट है वो ले लेना है। इस प्रकार के जो मैग्नेट है ईयरबड, स्मार्ट वॉच के ख़राब हो चुके चार्जर वगैरह से निकाल सकते हो या फिर ये ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे जो ईयरबड्स हैं उनके बीच में यहाँ पर एक ऐसा ही मैग्नेट लगा हुआ है। तो जो स्मार्ट वॉच होती है, चार्जर होता है उनके उनमें ऐसे मैग्नेट है वो देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप मोबाइल शॉप से भी जाके ऐसी जो मैग्नेट है वो यहाँ पर बाई कर सकते हो। इसके अलावा ये ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगी। तो सिंपली ये जो मैग्नेट है वो आपको आपके आईफ़ोन के पीछे यहाँ पर जो कैमरा है उसके पास में यहाँ पर आपको चिपका देना है। यहाँ पर आप देखिए कहाँ पर आपको चिपकाना है, जो हमारे दोनों कैमरा है उनके बीच में यहाँ पर आपको अपना जो मैग्नेट है वो फिक्स करना है। आईफ़ोन 11 है अगर आपके पास में तो यह जगह एकदम बिल्कुल परफेक्ट है। मेरे पास भी आईफ़ोन 11 है। इसके अलावा कोई आईफ़ोन है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर एडजस्ट कर लीजिएगा। तो हमारा जो मैग्नेट है वो यहाँ पर फिक्स हो चुका है। तो चलिए अब इसका जो कैमरा क्वालिटी है वो टेस्ट करते हैं कि जो हमारा कैमरा है उसमें अभी क्या डिफरेंस आया, क्या जो हमारा कैमरा है वो सही हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो चलिए कैमरा को फिर से आप करते हैं। यहाँ पर आपको अपने आईफ़ोन की जो कैमरा क्वालिटी है वो फिर से दिखाते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो अब जो हमारा आईफ़ोन है वो मैग्नेट चिपकाने के बाद में बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारी फ़ोटोज़ है वो बिल्कुल ही क्लियर आ रही है। यहाँ पर मैं आपको फ़ोटोज़ में जाकर के दिखा देता हूँ एंड यहाँ पर आप इनकी क्वालिटी चेक कर सकते हो। बिल्कुल भी यहाँ पर वाइब्रेशन है वो अपने को नहीं देखने को मिल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी प्रॉब्लम है वो 100% यहाँ पर सॉल्व हो चुकी है। तो गाइज़ कुछ इस प्रकार से अपने जो आप आईफ़ोन का कैमरा है उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। तो मैं एक बार फिर से यहाँ पर जो मैग्नेट है उसको रिमूव करके भी दिखा देता हूँ कि जो हमारा कैमरा है वो मैग्नेट चिपकाने से यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है। तो जैसे मैं यहाँ पर मैग्नेट रिमूव करके फिर से रिकॉर्ड करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो वाइब्रेशन की प्रॉब्लम है वो फिर से स्टार्ट हो चुकी है। तो जो मैग्नेट है उसको यहाँ पर आप पीछे है वो कवर में डाल सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आप इसको फेविक्विक से भी चिपका सकते हो। मैं कहूँगा आप यहाँ पर कवर में डाल करके रखिए, आपको कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा एंड मैग्नेट है वो आपका एक जगह फिक्स रहेगा। एंड यहाँ पर कोई भी यहाँ पर आप देख सकते हो वाइब्रेशन वगैरह है वो मैग्नेट चिपकाने के बाद में अपने को नहीं देखने को मिलेगा।